الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا داتا علي حجويري رحمة الله تعالى لي ना सिर्फ इलम और फजल के आला मरतबे पर फायज थे बल्कि अल्लाह ताला के बहुत मकर्र वली और साहिब करामात भी थे आइए तमाम किराम क्राम सलाम और बिलखसूस दाता गंज बखश्ली रमतल की महबत अपने दिल में मजीद पुख्ता करने के लिए दादा साहब की दो करामात का जिक्र करता हूँ आपने सुना होगा और जादूगर जो था उसने इस्लाम कबूल किया आइए उसका वाक्य कुछ करता राय राजू एक बहुत बड़ा हिंदू जादूगर था लोग इसे अपने जानवरों का दूध दिया करते थे और अगर कोई इसे दूध का नजराना ना देता तो वो इसके जानवरों पर ऐसा जादू करता कि जानवरों के थनों से दूध के बजाय खून निकलने लगता एक दिन एक बूढ़ी औरत राय राजू के पास दूध ले जा रही थी सैदा दाता अली हजवेरी रहमत ने इसे बुलाकर फरमाया कि ये दूध मुझे दे दो और जो इसकी कीमत बनती है वो ले लो इस बूढ़ी औरत ने कहा कि हमें बाहर सूरत ये दूध राय राजू को ही देना पड़ता है वरना हमारे जानवरों के थनों से दूध की बजाय खून आने लगता है इस पर दादा साहब रहमत आप मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया अगर तुम ये दूध मुझे दे दो तो तुम्हारे जानवरों का दूध पहले से कहीं ज्यादा बढ़ जाएगा ये सुनते ही इस औरत ने आपको दूध पेश कर दिया अच्छा जब वो अपने घर गई तो ये देखकर इसकी हैरत की, हैर की इंतहा न रही कि इसके जानवरों में इस कदर दूध था कि तमाम बर्तन भर बर जाने के बावजूद भी थनों से दूध खत्म नहीं हो रहा था जब आप रहमतुल्लाह ताला ले कि ये जिंदा करामत लोगों में आम हुई तो गिर्दो नवा से लोग दूध का नजराना लेकर आप रहमतुल्लाह ताला ले की खिदमत में हाजिर होने लगे एक तरफ तो लोगों की अकीदत का ये हाल था और दूसरी तरफ राय राजू ये माजा, ये माजा देखकर देकर, आग, आग बगोला हो गया।, हो गया और, और आखिरकार आप रहमत की बारगाह में हाजिर हुआ और दादा साहब को मुकाबले के लिए ललकारते हुए कहता है कह लगा अगर आपके पास कोई कमाल है तो दिखाएं दादा साहब रहमत ने फरमाया कि मैं कोई जादूगर नहीं हुई मैं तो अल्लाह तला की काजि बंदा हूँ फरमान हाँ अगर, अगर तुम्हारे पास, पास, पास कोई कमाल है तो दिखाओ दिखाओ तो तुम दिखाओ दिखाओ ही। दिखाओ, ये सुनते ही वो जादूगर जादू जो गर था ना जादू, जादू के जादू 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 जोर जादू पर हवा में उड़ने लगा आप ताला ले अच्छा ये देखकर कर मुस्कुराए क्या क्या दादा साहब ने अपने जो जूते थे जूते वो हवा में उछाल दिया जूते राय राजू के साथ साथ हवा में उड़ने लगे आप रहमत ते की ये करामत देख कर राय राजू जो था वो बहुत मुतासिर हुआ और ना सिर्फ तोबा करके दारा इस्लाम में दाखिल हो गया बल्कि आप रहमत ते के हाथ पर बैत भी की और आपकी सोहबत बाबरकत से फैजियाब हुआ दादा गंजबली अजवेरी रहमत ने इसका नाम अहमद रखा और शेख हिंदी के खिताब से ये मशहूर हुए इनको शेख, शेख हिंदी का आपने खताब अदा फरमाया था और इससे इस ही मशहूर भी हुए शेख हिंदी राम त औलाद इस वक्त भी यानी आज तक जो खानका की खिदमत के फरज़ जो है ना की जो औलाद है वही सर अंजाम दे रही है दाता साहब दूसरा आपकी एक और करामत आपने सुना होगा दादा साहब जाने वाले जो हैं वो देखते भी है वहाँ एक जगह है जहाँ दादा साहब ने नमाज पढ़ाई थी और सिंत काबा जो है लोगों को दिखाई थी कि दादा साहब रहमत ने लाहौर तशीब लाते ही अपनी जो किया के साथ न एक छोटी सी मस्जिद तामीर कराई अच्छा इस मस्जिद के मेहराब और दीगर मसाजिद की बनस्बत जुनूब की तरफ कुछ ज्यादा माइल थी लिहाजा महतुजूलिया लाहौर में रहने वाले उस वक्त के को इस मस्जिद की सिम के मामले में तश्वीश लाही कोई एक रोज़ दादा साहब तमाम तमामा को इस मस्जिद में जमा किया और खुद इमामत के फ़रज़ सरा अंजाम दिए नमाज की अदायगी के बाद हाजरीन से फरमाया देखिए कि काबा शरीफ किस समत में है ये कहना था कि मस्जिद शरीफ और काबा शरीफ के दरमियान जितने, जितने हिजाबा थे वो सब खत्म हो गए सब, फा ही सब ही के, के सब उठ तो गए हिजाबात और देखने वालों ने देखा कि काबा शरीफ मेहराब मस्जिद के ऐन सामने नजर आ रहा है अल्लाहबर अल्लाह पाक में दाता साहब से सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए फरमाई सुन्नत पर इस फरमाए आमी بجاه النبي الامين صلى الله عليه وسلم